إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورزوا عن ذلك لمن خشي ربه معزز سامعین مکرم تمام قسم کی تعریفات تکریمات تسبیحات اللہ خالق کائنات ذوالجلال والاکرام کے لیے ہے بے شمار بے حد و حساب درود و سلام ہو امام الانبیاء خاتم الانبیاء رہبر کائنات رحمت للعالمین پیارے پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی پر اللہ کی رحمتیں ہوں اس کے نیک بندوں پر اور اس کی نیک بندیوں پر لفظ عید جب بھی ہم سنتے ہیں تو ہمارے اندر ایک خوشی کا احساس پیدا ہوتا ہے اور حقیقتاً عید کا مطلب ہی خوشی ہے آج کی اس مجلس میں مختصر سے وقت کے اندر ہم اس چیز پر غور کریں گے کہ یہ عید کی خوشی کیوں ہے اور یہ عید کی خوشی کن لوگوں کے لیے ہے اور اس بات کو سمجھنے کے لیے پیارے پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بہت سے فرامین ہمارے پاس موجود ہیں انہی باتوں میں سے انہی فرامین میں سے چند فرامین آپ کے سامنے بیان کروں گا دنیا کا ہر انسان یہ چاہتا ہے کہ اس کی دوستی اس سے زیادہ حیثیت والے سے ہو جائے یعنی کہ ہر انسان کی یہ خواہش ہے کہ اس کی دوستی اس سے بڑی حیثیت والے اس سے زیادہ حیثیت والے لوگوں سے ہو جائے اور اس کائنات کا مالک زمین و آسمان کا خالق اللہ رب العزت یہ کہتا ہے کہ تم میرے ساتھ دوستی کر لو یعنی کہ دنیا کے معاملات میں چھوٹا بڑے سے کہتا ہے کہ تم میرے ساتھ دوستی کر لو اور یہاں اللہ رب العزت یعنی کہ بڑا چھوٹوں سے کہہ رہا ہے کہ تم میرے ساتھ دوستی کر لو اور ایک چیز یاد رکھیے وَمَا لَهُم مِّن دُونِ اللَّهِ مِن وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ اللہ رب العزت کے سوا نہ کوئی تمہارا دوست ہو سکتا ہے اور نہ ہی کوئی مددگار تو اگر دوستی کرنی ہے تو اللہ کے ساتھ کرنی ہے اگر اللہ رب العزت کے ساتھ دوستی کرنی ہے تو اللہ رب العزت کے ساتھ دوستی کے لیے ایک شرط ہے اللہ ولی الذین آمنوا اگر تم اللہ رب العزت کے ساتھ دوستی کرنا چاہتے ہو آمنوا تو سب سے پہلے تم ایمان لے آؤ اگر تم ایمان لے آؤ گے تو اللہ رب العزت تمہارے لیے کیا کرے گا فرمایا کہ یخرجہم من الظلمات اللہ رب العزت تمہیں گمراہیوں سے نکال لے گا تمہیں اندھیروں سے نکال لے گا الی النور جو تمہیں روشنیوں کی طرف لے آئے گا دنیا اور آخرت کی خیر و برکت کے دروازے تمہارے لیے کھول دے گا اب اللہ رب العزت کے ساتھ دوستی کیسے کی جائے اللہ رب العزت نے ہمیں کچھ عبادات عطا فرمائی اور فرمایا کہ اگر تم یہ کر لو تو تم میرے دوست بن جاؤ گے تم میرے ساتھی بن جاؤ گے تم میرے والے بن جاؤ گے میری نظر میں کائنات کے سب سے بہترین انسان تم بن جاؤ گے فرمایا کہ ان الذین آمنوا جو شخص ایماندار ہو گیا وَعَمِلُ الصَّالِحَاتِ اور نیک اعمال کرتا رہا اللہ رب العزت کی نظر میں یہ شخص کیسا ہے اُولَئِكَ هُمْ خَيْرُ الْبَرِيَّةِ اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ اس کائنات کے اندر اس سے بہترین انسان کوئی نہیں ہے میرے دوستو ایک بابرکت مہینہ گزرا
जिसे हम रमजान मुबारक कहते हैं, जो कि नेकियों का एक मौसम बहार है। अल्लाह रब्बुल इज्जत का हम पर बहुत बड़ा एहसान कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने एक मर्तबा फिर हमें ये महीना अता किया और हमें तौफीक भी दी कि हम मसाजिद में आए और आकर के हमने अपना ज्यादा से ज्यादा वक्त अल्लाह रब्बुल इज्जत की इबादत में गुजारा। वरना कितने ही लोग ऐसे हैं जिन्हें ना तो उनकी सांस मोहलत नहीं देती, या फिर कुछ बदनसीब लोग ऐसे भी हैं कि जिन्हें अल्लाह रब्बुल इज्जत तौफीक ही नहीं देता। तो आज मैं और आप अपने गिरेबान में झांके, अपना जायजा लें कि इस महीने में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हम पर कुछ इबादत मुकर्रर की थी। हमें रोजा रखने का हुक्म दिया गया, हमें कयामुल लैल का हुक्म दिया गया, हमें कुरान पढ़ने का हुक्म दिया गया, हमें नमाजों को पढ़ने का हुक्म दिया गया, हमें नेक अमाल करने का हुक्म दिया गया, हमें बुराइयों से बचने का हुक्म दिया गया, हमें अल्लाह की राह में सदका और खैरात करने का हुक्म दिया गया। आज मैं और आप अपने आप को चेक करें कि हमने कहां तक, किस हद तक इन जिम्मेदारियों को पूरा कर लिया। अगर तो हमने ये जिम्मेदारियां अदा कर ली हैं और आज हम यहाँ जमा हैं, तो हमें खुश होना चाहिए, क्योंकि प्यारे पैगंबर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब मुसलमान मर्द और औरत नमाज ईद के लिए जमा होते हैं, तो अर्श पर बैठा रब फरिश्तों को बुला करके कहता है, ए मेरे फरिश्तों, यहाँ आओ और मुझे एक बात बतलाओ, अगर एक मजदूर अपनी मजदूरी पूरी कर ले तो उसके साथ क्या सुलूक होना चाहिए। फरिश्ते जवाब देते हैं, ए दोनों जहानों के मालिक, अगर एक मजदूर अपनी मजदूरी पूरी कर ले तो उसे उसकी उजरत मिलनी चाहिए। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं कि मेरे फरिश्तों, गवाह रहना, ये मेरे ईमानदार बंदे, ये नेक अमाल करने वाले, इन्होंने जो मजदूरी की है रोजों के रखने की सूरत में, नमाज के अदा करने की सूरत में, कयामुल लैल की सूरत में, कुरान की तिलावत की सूरत में, नेक अमाल करने की सूरत में, बुराइयों से बचने की सूरत में, अल्लाह की राह में सदका और खैरात करने की सूरत में, ए मेरे फरिश्तों, गवाह रहना, आज मैं अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने इन बंदों को माफ करता हूँ। अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें भी उन लोगों में शामिल फरमा दे। तो मेरे दोस्तों, ईद क्या है? आज हमारी सोच बदल चुकी है, आज हमारा नजरिया बदल चुका है। हम समझते हैं कि हमने अच्छा लिबास पहन लिया, अच्छा जूता पहन लिया, अच्छी खुशबू लगा ली, अच्छे खाने पका लिए, हम समझते हैं कि ईद हो गई। नहीं, ईद इस चीज का नाम नहीं है। लैसल ईद लिमन लबिसल जदीद, उस शख्स की कोई ईद नहीं है जिसने सिर्फ लिबास खूबसूरत पहन लिया। वलकिनल ईद लिमन खाफ वईद, ईद तो सिर्फ उसकी है जो अल्लाह रब्बुल इज्जत से डर गया, जिसने अपने रब की इताअत कर ली, जिसके दिल में रब का तकवा पैदा हो गया। रमजानुल मुबारक की सबसे अहम तरीन इबादत रोजा है, और उसका मकसद क्या बयान किया? लअल्लकुम तत्तकून, तुम्हारे अंदर तकवा आ जाए। तो ईद उसकी है जिसने अल्लाह रब्बुल इज्जत की इताअत कर ली, जिसके दिल में अल्लाह रब्बुल इज्जत का डर खौफ पैदा हो गया, जिसके दिल में तकवा पैदा हो गया, जिसने अपने आप को गुनाहों से पाक कर लिया, और वही शख्स कामयाब है। قد افلح من تزكى, कामयाब हो गया वो शख्स जिसने अपने आप को पाक कर लिया। وذكر اسم ربه فصلى, किस तरह से पाक किया उसने, अल्लाह रब्बुल इज्जत का जिक्र किया और नमाजें अदा की। हकीकतन आज ईद उन्हीं लोगों की है, और उन्हीं लोगों के लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ऐलान फरमा रहे हैं, जज़ाउहुम इंदा रब्बिहिम जन्नातु अदनिन तजरी मिन तहतिहा अलअन्हार, इनका बदला इनके रब के पास है, और वो बदला क्या है? जन्नातु अदनिन तजरी मिन तहतिहा अलअन्हार, अल्लाह रब्बुल इज्जत इन्हें जन्नत अता फरमाएंगे। मेरे दोस्तों, कैसी जन्नत है वो? सबसे अदना जन्नती, यानी जिसे हम समझते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुछ भी ना दिया, यानी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जिसे सबसे कम नवाजा होगा, अल्लाह उसे भी जन्नत में क्या मुकाम अता करेंगे।
अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाएंगे, जाओ तुम भी जन्नत में दाखिल हो जाओ। जब वो जन्नत के पास पहुंचेगा तो जन्नत उसे भरी हुई दिखाई देगी। वो वापस लौट आएगा और आकर के अल्लाह रब्बुल इज्जत से कहेगा, या रब अतज़हकु बी व अंत रब्बुल आलमीन, या अल्लाह आप मुझसे मजाक कर रहे हैं, जन्नत तो भरी हुई है। अल्लाह रब्बुल इज्जत मुस्कुराएंगे और कहेंगे, मेरे बंदे जाओ, इन्ना लका दुनिया व मिस्लहा व मिस्लहा व मिस्लहा व अशरत अम्थालिह, मैं तुम्हें जन्नत में इतनी जगह अलॉट करता हूँ, व मिस्लहा व मिस्लहा व मिस्लहा व अशरत अम्थालिह, दस दुनिया जितनी वो तेरी एक दुनिया हो, मैं इतनी जगह तुझे जन्नत में देता हूँ। मेरे दोस्तों, ये वो अदना जन्नती था, यानी जिसे अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सबसे कम नवाजा है। तो अगर इस अदना जन्नती का ये मकाम जन्नत में होगा, तो जो आला जन्नती होगा उसकी जन्नत कैसी होगी? वला आइनुन रात, किसी आंख ने देखा नहीं, वला उज़ुनुन समियात, किसी कान ने सुना नहीं, वला खतर अला कल्बि बशर, किसी दिल में कभी उसका ख्याल भी नहीं आया होगा। ये वो जन्नत होगी जो अल्लाह रब्बुल इज्जत आला जन्नती को अता करेंगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें भी ये जन्नत अता कर दे। तो मेरे दोस्तों, आज बदले का दिन है। किन लोगों के लिए? जिन्होंने वक्त पर नमाजें अदा की, जिन्होंने कुरान की तिलावत की, जिन्होंने कयामुल लैल किया, जिन्होंने ताकीद के साथ रोजे रख लिए, जिन्होंने अल्लाह रब्बुल इज्जत की इताअत में अपने शब रोज को गुजारा। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं, जज़ाउहुम इंदा रब्बिहिम, उनका बदला उनके रब के पास है, जन्नत अदन तजरी मिन तहतिहल अनहार, अल्लाह रब्बुल इज्जत उन्हें जन्नत अदन अता करेंगे, और चंद रोज के लिए नहीं, फरमाया कि खालिदीन फीहा अबदा, वो हमेशा उस जन्नत में रहेंगे। यही वो लोग हैं, रज़ी अल्लाहु अन्हुम, अल्लाह रब्बुल इज्जत इनसे राजी हो गया, व रज़ू अन, और ये अल्लाह से राजी हो गए। अल्लाह रब्बुल इज्जत हमसे भी राजी हो जाए। अल्लाह रब्बुल इज्जत हमारी इन टूटी फूटी इबादात को अपनी बारगाह में कबूल करते हुए हमें भी जन्नत का वारिस बना दे। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि जिस तरह से हमारे शब रोज रमजानुल मुबारक में अल्लाह की इबादत में, अल्लाह की इताअत में गुजरे, अल्लाह रब्बुल इज्जत रमजान के बाद भी हमें इसी तसलसल को कायम रखने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज्जत हमारे हाल पर रहम फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज्जत अपनी रहमतें हम पर कर दे और हम पर से इन मुसीबतों को, इन आजमाइशों को खत्म कर दे। अकुल कौली हादा वस्तगफिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन वस्तगफिरुहु इन्नहु हुवल गफूर।